रुको, ये सुनकर आपका दिमाग घूम जाएगा। 24 घंटे और लगभग 29 किलोमीटर लंबी सड़क तैयार। जी हां, आंध्र प्रदेश में भारत ने ऐसा कारनामा कर दिखाया कि सीधे गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में एंट्री मिल गई। जहां एक सड़क बनाने में महीनों लग जाते हैं, वहां भारत ने ये काम सिर्फ एक दिन में पूरा कर दिया। और ये कोई पहली बार नहीं है। इससे पहले 100 घंटे में 100 किलोमीटर सड़क बनाकर भी देश इतिहास लिख चुका है। ये सिर्फ रिकॉर्ड नहीं है, ये है भारत की रफ्तार, सुपर फास्ट मशीनों की ताकत और इंजीनियरिंग का नया लेवल। लेकिन असली सवाल ये है, आखिर इतनी स्पीड से सड़क बनती कैसे है? कौन सी टेक्नोलॉजी काम करती है इसके पीछे? और क्या ये भारत के भविष्य को पूरी तरह बदल सकता है? तो जल्दी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये कहानी आपको सोचने पर मजबूर कर देगी।